हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे JOIT की फाइनल कट ऑफ का सर्वे यहाँ पे किया जाएगा। ठीक है, तो सर्वे के लिए हमें डाटा चाहिए होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जो जो डाटा मैंने मांगा है तो प्लीज़ उसको कमेंट बॉक्स में आपने जरूर भेजना है। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि पहली वाली जो कट ऑफ होती है स्क्रीन टेस्ट की कट ऑफ और जो फाइनल कट ऑफ है उसमें थोड़ा सा क्या डिफरेंस है। तो पहली वाली जो स्क्रीन टेस्ट की कट ऑफ है उसमें क्या होता है कि नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स उसमें ज़्यादा बुलाए जाते हैं, क्योंकि उसमें आपका सबसे पहले बीच में क्या होता है कि टाइपिंग टेस्ट भी रहता है। ठीक है, ये बैरियर है, बैरियर। तो इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए जनरल की कट ऑफ है वो गई है 37 या 38 के आसपास गई होगी। तो इसमें क्या होता है कि जो लास्ट में होते हैं ना, वहाँ तक स्टूडेंट्स को टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पे बुलाया जाता है। ठीक है, और ये ज़्यादा भी स्टूडेंट्स में इसकी जो संख्या है, नंबर्स है, वो ज़्यादा इसलिए रहता है क्योंकि बीच में टाइपिंग टेस्ट होता है, इसलिए ये संख्या ज़्यादा रहती है। बाद में ये जो नंबर है स्टूडेंट्स का ये कम होता जाता है। जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एक सीट पे 3 पर्सन को यहाँ पे बुलाया जाएगा, तो फिर वो, और टाइपिंग टेस्ट के लिए 10 पर्सन को बुलाया जाता है, फिर देखना बाद में 3 को बुलाया जाता है, तो नंबर जो है यहाँ पे कम होते जा रहे हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो फाइनल कट ऑफ है उसमें क्या होगा, जिसके मार्क्स ज़्यादा होते हैं तो उसके सिलेक्शन के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस रहता है, और बीच में टाइपिंग टेस्ट है। अभी इसमें क्या होता है कि टाइपिंग टेस्ट जिसने क्वालिफाई किया, चाहे जिसके मार्क्स ज़्यादा हैं, वो यहाँ पे क्वालिफाई मतलब आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएगा। जिसके मार्क्स कम हैं, टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करेगा, वो भी आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएगा। पर डिपेंड करेगा कि किसके किसके फिर मार्क्स ज़्यादा हैं। ठीक है, ये भी डिपेंड करता है। ठीक है गाइस, तो टाइपिंग टेस्ट पे जिनका हो गया है और जिनका नहीं हुआ है तो वो प्लीज़ प्रैक्टिस करते रहिएगा। अब डिस्कस करते हैं कि टाइपिंग टेस्ट के लिए कितने स्टूडेंट्स को यहाँ पे बुलाया गया है। तो लगभग यहाँ पे 19,024 पर्सन्स को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। तो अब हमें चाहिए डाटा कितना है। अगर हमें 5,000 प्लस स्टूडेंट्स का भी डाटा मिल जाता है, और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करवा दीजिएगा, तो हमें फाइनल कट ऑफ को प्रेडिक्ट करने के लिए आसानी इसमें रहेगी। तो अब आपको क्या करना है, तो मुझे 3 यहाँ पे डाटा चाहिएगा। तो अब सबसे पहले आपने क्या करना है, कैटेगरी लिखनी है अपनी, कौन सी कैटेगरी है, हो सकती है तो सब कैटेगरी भी यहाँ पे लिख दीजिएगा। दूसरा, आपके जो स्क्रीनिंग टेस्ट में कितने मार्क्स हैं वो आपने लिखने हैं। तीसरा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको कितने मार्क्स लगेंगे वो आपने यहाँ पे कमेंट बॉक्स में सेंड करने हैं। ठीक है, जितना ज़्यादा डाटा आप मुझे प्रोवाइड करवाओगे तो उतना ही जल्दी फाइनल कट ऑफ को प्रेडिक्ट किया जाएगा। अगर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ डाटा नहीं मिलता है तो देखते हैं कि वीडियो आएगी या नहीं आएगी, वो डिपेंड करता है आप पे। ठीक है, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी करिएगा, तभी हमें ज़्यादा से ज़्यादा डाटा यहाँ पे मिल सकता है। ठीक है गाइस, तो यही है फ़िलहाल, तो ये आज सर्वे है, फिर आने वाले वीडियो में हमें फाइनल कट ऑफ को प्रेडिक्ट किया जाएगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में, अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।